जो है ना वो अपने तोतों को केज में लेके जा रहे हैं उनके, और इनको केज में डालेंगे। ये देखें, ये इनके केज में डालने का प्रोसेस हो रहा है। ये देखिए केज में जा रहे हैं। ये देखें केज में ऐसी लैडर लगाई है और वो देखिए केज में लैडर पे चढ़ के जा रहा है। वो देखें, ये देखें वो ऊपर चढ़ गया। वो देखें अब वो बैठा है। इस येलो वाले का जाने का दिल नहीं है। वो देखिए वो भी लैडर पे चढ़ के जा रहा है। ये क्या है लैडर पे, ये पहले वाला भी लैडर पे चढ़ गया है ऊपर। अब दूसरे वाला भी जीप में खुद लैडर अपने बाबा से मिलकर बनाई है। ये बैम्बू स्टिक्स है जिनकी ये लैडर है। ये अपने केज में देखिए ऊपर दोनों स्टिक के